इतना तो हम सब जानते हैं कि भगवान शंकर को नीलकंठ के नाम से जाना जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर कोई व्यक्ति नीलकंठ को देख ले तो उसका भाग्य खुल सकता है। कहा जाता है कि दशहरा के दिन पक्षी के दर्शन करना बहुत ही अच्छा होता है। यही कारण है कि दशहरे के दिन हर व्यक्ति इसी आस में छत पर जाकर आकाश को निहारता है कि कहीं उसे नीलकंठ पक्षी के दर्शन हो जाएं। बता दें आपको कि इसके पीछे एक मान्यता भी है। इस दिन रावण पर विजय प्राप्त करने के लिए श्री राम जी पहले इस पक्षी के दर्शन करने गए थे और बाद में रावण पर जीत हासिल की थी।